बार बार छींक आ रही है, आँख से पानी बहना, नाक से पानी बहना, सुबह उठते ही 10 से 15 छींकें, ये सिम्पटम्स कोल्ड नहीं है, ये एलर्जिक राइनाइटिस हो सकता है, जो डस्ट, पॉलन ग्रेन या वेदर चेंज से ट्रिगर होता है। इसके सिम्पटम्स क्या है? जैसे नाक से पानी बहना, आँख से पानी आना, सुबह उठते ही फेस पे भारीपन फील होना, नाक बंद होना, कभी-कभी एक नाक से सांस लेना। होम्योपैथी में इसका रूट कॉज ढूंढा जाता है और एलर्जी को कंट्रोल किया जाता है। अगर आपको और आपके फैमिली को प्रॉब्लम है तो आज ही अपॉइंटमेंट बुक करें नीचे दिए गए नंबर को। थैंक यू।